फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सोलर गीजर इंस्टॉलेशन कैसे करते हैं और उसके कौन कौन से इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं। आप फोटो में देखिए, ये इसके इंपॉर्टेंट पार्ट है, जैसे ट्यूब हाउसिंग, वैक्यूम ट्यूब, फाइबर सील, आउटर टैंक, हाई टेक इंसुलेटेड टैंक, ऑक्सिलरी वेंट, कोल्ड वाटर, स्मॉल टैंक फॉर ऑटोमेटिक वाटर सप्लाई, इनर टैंक, ओरिंग्स एंड होल्डर, वैक्यूम ट्यूब्स होते हैं। जैसे ये सब फोटो में आप देख सकते हैं और समझ लीजिए इसको कौन कौन से इसके इंपॉर्टेंट पार्ट्स होते हैं। और अभी मैं इसको प्लांट में चल के बताऊंगा कि इसको इंस्टॉलेशन कैसे करते हैं इसका। चलिए, इसके जो आउटर टैंक जो होता है उसको भी अपन देख लेते हैं, आउटर टैंक में कौन कौन से पार्ट्स कनेक्ट होते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। चलिए अब चलते हैं, अपन आउटर टैंक देख लेते हैं कैसा क्या होता है। फ्रेंड्स, ये टैंक का ये साइड व्यू है। इसमें दो टर्मिनल होते हैं, एक हॉट वाटर के लिए एक पाइप होता है और एक कोल्ड वाटर के लिए होता है। जो कोल्ड वाटर से अपने इसमें सप्लाई अंदर देंगे और हॉट वाटर अपना गर्म करके अपन इसको सप्लाई ले सकते हैं, पानी की, गर्म पानी की सप्लाई। ये इसका साइड व्यू मैं बता रहा हूँ आपको। देखिए, जो अपना सिस्टम है इस तरीके का दिखता है। इसमें जो इम्पोर्टेंट पार्ट होता है वो होते हैं इसके ट्यूब, जो मैंने बताया है बोरोसिलिकेट ग्लास का ये बना हुआ होता है ये ट्यूब। और ये पूरे सिस्टम को अपन बोलते हैं इवैक्यूएटेड ट्यूब कलेक्टर सिस्टम, इसको ईटीसी बोलते हैं। इवैक्यूएटेड का मतलब होता है खाली, ठीक है। अब इसका अपन मेन फंक्शन देख लेते हैं, इसके ट्यूब्स कैसे काम करते हैं, कैसे होते हैं, कैसे दिखते हैं। चलिए देखिए, ये इसका ट्यूब्स है, ठीक है। इसमें क्या होता है, सनलाइट के ट्यूब में आती है, फिर गर्म करके पानी ऊपर जाता है। इसमें कोई भी सिस्टम नहीं होता है। जैसे पानी इसमें गर्म हो जाता है, फिर आपको पता है गर्म पानी जो हो जाता है वो हल्का हो जाता है, ठीक है। तो गर्म पानी अपनी आप गर्म होकर किस में चला जाता है, इसके टैंक में चला जाता है, ठीक है, जैसा कि डायग्राम में देख रहे हैं। और कोल्ड वाटर नीचे रह जाता है, कोल्ड वाटर भारी होता है। देखिए फ्रेंड्स, इसकी ग्लास में दो लेयर होती हैं, एक आउटर लेयर होती है और एक इनर लेयर होती है, ठीक है। जो आउटर ग्लास ट्यूब होता है वो देखिए बाहर है, और जो इनर है उसमें एक कोटिंग होती है ब्लैक कलर की, ठीक है, जो कि ब्लैक कलर एब्जॉर्ब करता है हीट को, यानी लाइट को, ठीक है। वो गर्म करता है जल्दी। इसके बाद पानी गर्म होकर अपने आप ऊपर चला जाता है, क्योंकि गर्म पानी हल्का हो जाता है और ठंडा पानी नीचे रह जाता है। पूरा पानी स्टोरेज होकर कहाँ जाता है, टैंक में जाता है। फ्रेंड्स, को और अच्छे से समझ लेते हैं अपन इसके ट्यूब्स को। जैसे कि देखिए, ये ट्यूब्स हैं, ठीक है। ये एक ही ट्यूब है, लेकिन इसमें दो लेयर्स होती हैं, एक इनर लेयर होती है और एक आउटर ट्यूब्स होता है इसमें, ठीक है। इनर और आउटर ट्यूब होते हैं। इन दोनों के बीच में एक वैक्यूम अपन क्रिएट करके रखते हैं, और वैक्यूम की हेल्प से ही उसमें ये पानी जल्दी गर्म होता है। और साथ में इसमें क्या है, अंदर वाले ट्यूब में एक ब्लैक कलर की कोटिंग होती है। जो ये दो ट्यूब के बीच में जो वैक्यूम क्रिएट होता है, इस प्रोसेस को अपन बोलते हैं थर्मोस्फियर सिस्टम। इसकी वजह से पानी अपना जल्दी गर्म होता है, ठीक है। अब चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ सीधा डायरेक्ट सोलर गीज़र इंस्टॉलेशन करने चलते हैं। फ्रेंड्स, अपन आ चुके हैं इंस्टॉलेशन करने के लिए। देखिए, इसका जो बॉक्स आता है उसमें पूरा में रहता है इसका स्टैंड वगैरह, उसी में अपन फिक्स कर देते हैं इसको, ठीक है। बहुत ही ईजी तरीके से अपन इसको फिट कर सकते हैं। फ्रेंड, सोलर गीज़र ये वाला सोलर से भी चलता है और इलेक्ट्रिसिटी से भी इसको अपन चला सकते हैं। जब धूप नहीं निकली हो तो इसको इलेक्ट्रिसिटी से ऑपरेट कर सकते हैं, और सोलर से चलेगा ही इसका। देखिए, ये इसका ऊपर हॉट वाटर का टर्मिनल था पानी का, नीचे था कोल्ड वाटर का। फ्रेंड्स, ये अपन को लगाना है इसको ईस्ट और वेस्ट की डायरेक्शन में, कि जब सनराइज़ हो और सनसेट हो, पूरी तरीके से धूप इसको सुबह से लेकर शाम तक पड़ती रहे, इसी लगाना। देखिए, अब अपन होल्स को दिखा देता हूँ, इसमें कौन कैसे होता है, इसके अंदर क्या होता है। देखिए, कुछ नहीं है इसमें। हाईली इंसुलेटेड टैंक होता है ये, जिसमें पानी गर्म रहे काफ़ी टाइम तक, है ना। इसमें कुछ नहीं है। इसको पाइप को भी अपन फिट करके अभी दिखाएंगे कि इसमें पाइप कैसे, बोरोसिलिकेट के पाइप जो होते हैं वो कैसे फिट होते हैं इसमें, वो भी दिखा देता हूँ। ये हमारे सर हैं, अरुण साहब हैं, यही इंस्टॉलेशन करवा रहे हैं, यही मेरे को करवाते हैं इंस्टॉलेशन। देखिए, ये पूरा चल रहा है। ये देखिए, ये पाइप हो गया, बोरोसिलिकेट का पाइप होता है, ये ग्लास का होता है ये। देखिए, ये जो टर्मिनल है ये नीचे लगता है, और जो खुला वाला टर्मिनल होगा ना पाइप का, ये वाला, ये ऊपर की तरफ लगेगा जहाँ पर टैंक होता है। अभी कैसे लगता है देखिए, अभी चलते हैं। ये देखिए, इस टाइप तरीके से फिट होता है ये एक रबर की सील होती है, ये ऊपर तरफ लगेगी जहाँ पर सर ने हाथ रखा हुआ है। देखिए, फिट अभी अपन करते हैं इसको कैसे, थोड़ा सा इसको पानी से भिगा देते हैं, जिसमें जो रबर का जो सील है वो ऊपर हो जाए। और वो सील इसीलिए लगाई जाती है कि लीकेज ना हो पानी का। देखिए, सर लगा रहे हैं, अरुण सर फिट कर रहे हैं, खुद ही फिट कर रहे हैं आज। ये देखिए,
बढ़िया तरीके से इन्होंने फिट किया है। अब देखिए इसको बहुत ही, ये देखिए पानी में थोड़ा सा लगा दिया अपन, ये अंदर चला जाए इंसुलेटेड टैंक के अंदर। अब देखिए इसको कैसे डालते हैं अपन इसके अंदर। देखिए बहुत ही आराम से धीरे धीरे घुमा घुमा के करना है। ये पाइप इतना ज़्यादा होता है ये कि जो बहुत ही जल्दी क्रैक हो जाता है ये। और फ्रेंड्स, इंस्टॉलेशन अपन को करना है या सुबह कर देना है जब धूप ना निकली हो, और या फिर बिल्कुल शाम को करना है जब धूप बिल्कुल भी ना हो। अगर इसमें पानी अगर नहीं डालेंगे काफ़ी टाइम तक तो ये क्या है, ग्लास ये है टूट जाती हैं इसकी रॉड्स, यानी क्रैक हो जाती हैं पानी ना धूप से। अगर पानी इसमें ना हो तो इसमें हमेशा पानी डला ही होना चाहिए। टैंकर में पानी जाता रहना चाहिए, तब तो ये बढ़िया से काम करेगा, नहीं तो ये क्रैक्स हो जाती हैं। इसीलिए हम आज सुबह इंस्टॉलेशन कर रहे हैं इसका। देखिए इस तरीके से ये पाइप्स हैं इसके, क्लास ट्यूब से इंस्टॉलेशन चल रहा है। ये देखिए पूरा ये हो चुका है अपना इंस्टॉलेशन, ठीक है। बस दोस्तों इसमें ये होता है कि जो एक टर्मिनल होता है अपन का हॉट वाटर का, वो एक तरफ से अपन को खुला छोड़ना है ना, एक तरफ से ऊपर निकला होना चाहिए, जिसमें गैस वगैरह बनती है वो लीकेज यानी उससे पास होती रहे। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आएगा तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और अपने दोस्तों का शेयर करिए। बाय बाय फ्रेंड्स, मिलता हूँ अगले वीडियो में।